गुड मॉर्निंग क्लास। टुडे आई विल टीच यू लेसन 13 टाउन और कंट्री। ये एक पोयम है जो कि एक शहर के बारे में कि और एक कस्बे के बारे में कि व्हाट डू यू लाइक मोर, क्या तुम्हें पसंद है, द कंट्री साइड और द सिटी। द टाउन चाइल्ड यानी कि एक बच्चा है जिसकी कहानी है कि वो एक कस्बे में मतलब रह रहा है, उसके बारे में। आई लिव इन द टाउन इन अ स्ट्रीट, इट इज़ क्राउडेड विद ट्रैफिक and feet. There are buses and motors and trams. I wish there were meadows and lamp. The houses are wait in a row. There is smoke everywhere. That's I go. I don't like the noises I hear. I wish there were woods very near. मीन्स इसमें ये बोल रहा है वो बच्चा कि मैं एक टाउन में रहता हूँ इन अ स्ट्रीट, यानी कि स्ट्रीट मीन्स वो गलियाँ, मीन्स वो रोड्स पे जो होती है, तो वो कि इतना ज़्यादा ट्रैफिक होता है, इतना ज़्यादा रश होता है, इतना मीन्स क्राउड मीन्स बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़। तो वहाँ पे इतनी ज़्यादा भीड़ भाड़ होती है, ट्रैफिक में का ये मतलब इतनी ज़्यादा व्हीकल्स होती है, इतनी ज़्यादा गाड़ियाँ होती हैं। तो वो कह रहा है इतना ज़्यादा रश होता है। एंड फीट कि मतलब पैरों के पास से निकलते चली जाती हैं उसको खुद से, मतलब वो कह रहा है देयर आर बसेस एंड मोटर्स एंड ट्रैम्स, यानी कि इतनी ज़्यादा बसेस होती हैं, इतनी ज़्यादा मोटर्स होती हैं, इतनी ज़्यादा सारी चीज़ें होती हैं कि मतलब इतना ज़्यादा शोर शराबा होता है कि उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा होता है कि मतलब आई विश देयर वेयर मीडोज़ एंड लैम्प्स। और वो विश करता है कि जहाँ पर उसे वहाँ पे अच्छा लगता है, जहाँ पे अच्छी सी हरी भरी घास हो, जहाँ पे भेड़ हो। द हाउसेज ऑल वेट इन अ रो, और जो हाउसेज होते हैं कि वो इतने लंबे लंबे से मतलब रोज़ में बने होते हैं कि एक वे में, मतलब एक लाइन से बने, मतलब आप कंट्री में तो आप कुछ शहरों में कि क्या है कि पूरे एक लाइन से बने हुए रहते हैं सिटीज़ में। और जो टाउन में होता है वो थोड़ा कहीं ना कहीं डिस्टेंस पे होता है, बीच में खेत वगैरह होते हैं, मिडोज मतलब फिर एनिमल्स भी आपको मिलते हैं, बट सिटीज़ में ये सारी चीज़ें आपको देखने को नहीं मिलती। तो वो वही कह रहा है कि द हाउसेज ऑल वेट इन अ रो, यानी कि जो घर हैं वो एक लाइन से सारे बने हुए हैं। देयर इज़ स्मोक एवरीवेयर, और सभी जगह मतलब धुआं रहता है। दैट आई गो, जिधर भी जाता हूँ उधर मुझे सिर्फ धुआं मिलता है, स्मोक मीन्स धुआं। आई डोंट लाइक द नॉइसेज, वो कह रहा है कि मुझे किसी भी तरह का ये जो आवाज़ें हैं वो मुझे बिल्कुल भी किसी भी तरह की पसंद नहीं है। आई विश देयर वे वुड्स एवरी नेयर, तो कह रहा है कि मुझे कुछ नहीं, मतलब एक लकड़ी का छोटा सा एक टुकड़ा मीन्स एक लैंड, यानी कि जगह मिल जाए विद मैनी ट्रीज, जहाँ पे खूब ढेर सारी ट्रीज़ हों। देयर इज़ ओनली वन थिंग दैट आई लव, से मुझे एक ही चीज़ से प्यार है, एंड दैट इज़ द स्काई, यानी कि वो हमारे ऊपर के बादल मीन्स आसमान, वहाँ के जो स्काई थी, जो क्लाउड्स उसको देखने को मिल रहे थे फार अबव, जो कि बहुत ऊपर थे, बहुत ऊँचे। दिस प्लेंटी ऑफ रूम इन द ब्लू, यानी कि वो उसको जो मतलब लग रहा था कि देयर इज़ बहुत ढेर सारे plenty of room in the blue for the castle of clouds and me too। तो कह रहा है कि जो है कि मुझे वहाँ पे एक प्लेस वैसे मिल जाए नीले वाले मतलब आसमान में, जिसमें मैं एक अपना खुद से एक अच्छा सा महल सा अपना तैयार कर सकूँ, एक बिल्डिंग बनवा सकूँ जो जिसमें जैसे कि अपने आप को जैसे कि इन सब चीज़ों से बचा करके मैं ऊपर आसमान में वहाँ पे अच्छे से रह सकूँ। This is another poem, The Country Child. My home is a house near a wood. I have lived in a street if I could. The lanes are so quiet over there. I do wish that someone lived near. There is no one to play with at all. The trees are so high and so tall, and I should be lonely for hours. तभी वो एक बच्चा है, वो मतलब माई हाउस, वो कह रहा है माई होम, यानी कि मेरा घर, एक मुझे कहीं नहीं, मुझे मतलब लकड़ी के किनारे, यानी कि मुझे मिल जाए, मतलब जहाँ पे वो बनवा सके। आई हैड लिव्ड इन अ स्ट्रीट इफ़ आई कोड, स्ट्रीट मीन्स वही एक रोड पे वैसा कोई जगह मिल जाए जिसमें वो शांति से, द लेन आर सो क्वाइट, यानी कि जो बहुत ही शांत हो, जहाँ पे वो
जाके रह सके। ओ डियर आई डू विश दैट समवन लिव्ड नियर, और उसके पास भी कोई एक हो ऐसा कि जिसके साथ वो रह सके। आई डू विश दैट समवन लिव्ड नियर, कि उसके साथ कोई एक और भी रह ले। देयर इज़ नो वन टू प्ले विद एट ऑल, और उसके साथ कोई भी नहीं है जो खेल सके। द ट्रीज आर सो हाई एंड सो टॉल, और उसके साथ ऐसा जो वहाँ पे जो ट्रीज़ हैं वो बहुत ही बड़े बड़े हैं और बहुत ही हाई सो टॉल है, यानी कि बहुत लंबे लंबे ट्रीज़ हैं, मीन्स बहुत बड़े बड़े पेड़ हैं। एंड आई शुड बी लोनली, यानी कि वो खुद भी अकेला रहना चाहता है कुछ घंटों के लिए। फॉर आवर्स, यानी कि कुछ घंटों के लिए वो अकेला रहना चाहता है। वेयर इट नॉट बी द बर्ड्स, जहाँ पे ना कोई चिड़िया होंगे और ना ही कोई फ्लावर्स होंगे, ना ही कोई फूल होंगे। वेयर इट नॉट फॉर द बर्ड्स एंड नॉट the flowers. I wish that I lived in a town to see all the trams going down. A twinkling street that is bright with wonderful colors at night. और वो ये कह रहा है कि where it not for the birds, ना कि वहाँ पे कोई चिड़िया होंगी, ना एंड ना और ना ही कोई फ्लावर्स होंगे। आई विश दैट आई लिव्ड इन अ टाउन, और वो कह रहा है कि मैं विश करूँगा कि मैं टाउन में ही रहने का, कि मैं टाउन में रहूँ। टू सी ऑल द ट्रैम्स गोइंग डाउन, ताकि जो है मैं ये देखूँ जो रात की जो लाइट्स होती है, जो गाड़ियों की और जो स्ट्रीट की लाइट्स होती हैं, जो ट्रेन बस और जो कार्स की जो निकलते जो उसकी रोशनी होती है वो उसे देखनी होती। गोइंग डाउन द ट्विंकलिंग स्ट्रीट, जो वो लाइट्स जो स्ट्रीट्स में चमकती हैं, दैट इज़ ब्राइट, यानी कि बहुत ही ब्राइट होती, विद वंडरफुल कलर्स एट नाइट, जो कि उसमें बहुत सी कलरफुल लाइट्स होती हैं, वो उसे देखने में अच्छा लगता है इन द नाइट। दिस इज़ द पोएम यू हैव टू रीड एंड राइट full poem. I think this is a very wonderful poem about the you, and you have to write it. And there are some rhyming words just like street, feet, trams, lamps, row, go, here, near. Love, above, blue, too, would, could, dear, dear, near, all, tall, horse, flowers, and night, bright, town, down. These are the some rhyming words you have to write in your copy. Thank you and have a nice day.